चिड़िया और बंदर। एक जंगल में एक पेड़ पर गौरैया का घोंसला था। कड़ाके की ठंड में 3-4 बंदर उसी पेड़ के नीचे आकर बैठ गए। ठंड से कांपते हुए एक बंदर बोला, अगर आग मिल जाए तो ठंड दूर हो सकती है। दूसरे बंदर ने कहा, यहाँ सूखी पत्तियां पड़ी हैं, इन्हें इकट्ठा करके ढेर बनाते हैं। सब बंदरों ने पत्तियों का ढेर बनाया और सोचने लगे कि आग कैसे जलाई जाए। तभी एक बंदर ने हवा में उड़ते जुगनू को देखा और चिल्लाया, देखो चिंगारी उड़ रही है, इसे पकड़कर आग जला लेंगे। पेड़ पर बैठी गौरैया बोली, बंदर भाइयों, ये चिंगारी नहीं जुगनू है। एक बंदर गुस्से में बोला, चुप रह मूर्ख चिड़िया, हमें मत सिखा। बंदरों ने जुगनू पकड़कर पत्तियों के नीचे रखा और फूंक मारने लगे, पर आग नहीं जली। गौरैया ने फिर समझाया, पत्थर टकराओ या लकड़ियां रगड़ो, लेकिन बंदर और चिढ़ गए। गुस्से में एक बंदर ने गौरैया को पकड़कर पेड़ से पटक दिया, जिससे उसकी मृत्यु हो गई। सीख: बिना मांगे सलाह नहीं देनी चाहिए, खासकर मूर्ख लोगों को। वे सलाह समझते नहीं, अपमान समझते हैं।